मेरा सिर मत खाओ, इसको इंग्लिश में बोलेंगे डोंट पंच माई हेड, डोंट पंच माई हेड। एक और तरीका देखते हैं, डोंट नैग मी, इसका भी मतलब होता है मेरा सिर मत खाओ, डोंट नैग मी। देखते हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे लेट सी विच वे विंड ब्लोज, लेट सी विच वे विंड ब्लोज। वो सिर के बल गिरा, ही फेल हेड लॉन्ग, ही फेल हेड लॉन्ग। हेड लॉन्ग का मतलब होता है सिर के बल, हेड लॉन्ग सिर के बल। अगर मुझे कहना है मुझे घर की बहुत याद आ रही है या फिर मुझे घर की बहुत याद सता रही है, तो इंग्लिश में बोलेंगे आई एम होम सिक, आई एम होम सिक। अब घर से बहुत दूर हैं या कहीं दूर चले गए और आपको घर की बहुत याद आ रही है, तो आप बोल सकते हैं होम सिक, आई एम होम सिक। उसे घर की बहुत याद आ रही है, शी इज़ होम सिक। ज़रा दिमाग पे जोर डालो, इसको इंग्लिश में बोलेंगे जस्ट टैक्स योर ब्रेन, जस्ट टैक्स योर ब्रेन।